काफ़ी लोगों के बोलने के बाद मैं नया चैलेंज ले आया हूँ, क्योंकि खरबूजे का तरबूज का चैलेंज हो गया था और ये मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। देखो अंडा छीला हुआ आपको दिख रहा होगा, और ये मेरे हाथ में दूसरी तरफ है आम, और ये रहा हमारा गब्बर, ठीक है। और अभी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा दोनों में से, ठीक है, किसको सेलेक्ट करेगा, ठीक है, अंडे को या मैंगो को, ठीक है। अभी मैं आपके सामने देखो लाइव छोड़ रहा हूँ, अभी देखना ये सेट भी हो गया। अभी दोनों को मैं लाइव छोड़ रहा हूँ, देखते हैं किसको पहले सेलेक्ट करता है। मैंने आम छोड़ा और ये मैंने अंडा, दोनों साथ में, ये देखो। अब ये इसको चाटता रहेगा बस, उसको वो भी इसलिए चाट रहा है ना, उसमें आम लगा हुआ है इसलिए। आपको दिख रहा होगा, ये देखो पीला पीला हो रखा ना पूरा, आम चाट रहा है इसलिए।